शैतान की इंसान से मुलाकात एक मरतबा शैतान इंसानी शक्ल में एक साहब से मिला और उन्हें साफ साफ जाकर बता दिया कि मैं शैतान हूँ और इंसानी शक्ल में आपसे मिलने आया हूँ इस पर खन साहब ने शैतान से कहा भाई मजाक करे हो यार तुम्हारी तबीयत ख़राब है या तुम्हें कुछ हो गया तो शैतान ने हैरानी से जवाब दिया कि मैं वाकई में शैतान हूँ क्या आपको मुझ पर यकीन नहीं आ रहा तो ऊन साहब ने कहा तुम किसी के भी सामने जाकर ये बोलोगे ना तो वो जैसे कैसे क्या मान लेंगे तुम्हारी बात कि तुम वाकई में शैतान हो ये हमें बेवकूफ़ समझ रखा है इस पर शैतान ने इन साहब का हाथ पकड़कर इन्हें एक हलवाई की दुकान पर ले गया और इससे कहा कि अब तुम मुझसे सवाल मत करो और जो कुछ होगा वो देखो ये शख्स ये देख बहुत हैरान हुआ खैर शैतान ने शहर की कढ़ाई में उंगली मारी और फ़ौरन बाहर निकाल कर दीवार के सामने पहुँच और इन साहिब को लेकर सामने वाली दीवार के साथ जाकर खड़ा हुआ थोड़ी देर में मक्खियों का एक छत्ता आकर उस पर टूट पड़ा ये देखते ही सामने वाले लोहार की बिल्ली ने मक्खियों पर हमला बोल दिया सामने सड़क पर फौजियों के साथ ऊँडा एक कुत्ता जा रहा था इसने बिल्ली की तरफ देखा तो फौरन इसका शिकार करने के लिए इस पर चुमट पड़ी जिससे बिल्ली बुरी तरह ज़ख्मी हो गई और भागते हुए इस हलवाई की मिठाई का थाल भी गिरते चले गए हलवाई ने जो ये मंजर देखा तो उसे बहुत गुस्सा आया और इसने गरम गरम चमटा उठाकर इस कुत्ते को तय मारा इस कुत्ते की तो जैसे टांगे ही गायब हो गई फौजी ने जब ये देखा तो वो भी इस दुकान पर आ गया पूछने पर पता चला कि यह चिमटा हलवाई ने क्यों मारा ये सुनते ही में आ गया और इस हलवाई को मारने लगे वहाँ आसपास के सब दुकानदार जमा हुए और फौजियों पर हमला कर दिया ये देखते ही एक फ़ौजी वहाँ से मुड़ा और अपनी गाड़ी पर चला गया और थोड़ी देर बाद मजदीद फौजियों को लेकर आ गया जिन्होंने वहाँ रश देख कर गोलियाँ चलानी शुरू कर दी जिसने मज़द मामला खराब कर दिया और बहुत सारे लोगों की मौत ही हो गई ये देखकर वो साहिब शैतान को लेकर दूर चले गए और जब गोलियों से कुछ दूर हो गए तो कहने लगे मैं वाकई मान गया हूँ कि तुम वाकई में शैतान हो और ये भी समझ आ गया है कि आखिर आदम को सजदा ना करना सिर्फ एक खता नहीं तुम बल्कि बहुत सी खताओं का सबब बन गए हो